ये है चुम्बक से चलने वाली नाव। तो पिछली बार हमने चुम्बक से चलने वाली कार बनाई थी, चलो इस बार चुम्बक से चलने वाली नाव बनाते हैं। इसके लिए मैंने एक कार्डबोर्ड लेकर के उसको काट करके एक नाव बना ली है। अब मैंने एक चुम्बक लेकर के उसको नाव के आगे चिपका दिया है। अब जैसे मैं दूसरी वाली चुम्बक को नाव के आगे ले जा रहा हूँ तो अट्रैक्शन के कारण हमारी नाव अपने आप चल रही है। और इसी कॉन्सेप्ट का यूज करके मैंने जुगाड़ की मदद से इस दूसरी वाली चुम्बक को नाव के आगे ही लटका दिया। अब हमारी ये वाली चुम्बक दूसरी वाली चुम्बक को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगी और हमारी नाव अपने आप चलने लगेगी।